हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब? नमस्कार, प्रणाम। कैसे हैं आप सब? सुनाइए। मैं अभी कहीं से इधर लोहा पड़ा हुआ है, हदीद और यूँ बोलते हैं इसे। इसको शिफ्ट करूँगा, इधर से साइड में रखूँगा। अलग अलग लोहा है ना, छोटा बड़ा वाला एक साइड, छोटा वाला एक साइड। ठीक है, चलिए मैं स्टार्ट करता हूँ इसको शिफ्टिंग करने का काम। आप लोग वीडियो देखते रहिए। मोबाइल को साइड में रख देते हैं तो काम कर रहा हूँ। ठीक है, कोई कैमरा मैन नहीं है, बस मैं इसको साइड में सेट करके रख दिया हूँ। वीडियो बना रहा हूँ, जो रिकॉर्ड हो रहा है मैं काम कर रहा हूँ। ठीक है, इसलिए दूसरा मान लीजिए कोई है नहीं इधर। सुबह सुबह का टाइम है, 7 बज रहा है। आप वॉच करिए मेरे वीडियो को, लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए। देखिए यहाँ काम कैसे होता है और क्या काम होता है हमारे कंपनी में, ये आप लोग देख सकते हैं वीडियो में। पूरा मेरा कंपनी है, स्क्रैप का काम करता है। जब यहाँ कबाड़ बोलते हैं वो वाला कंपनी में होता है। ऐसा है, आप सभी अच्छे होंगे। वीडियो देखते होंगे तो अच्छा होगा। प्लीज़ सब्सक्राइब करिए लोग, लाइक करिए लोग। सब्सक्राइबर अभी तक बढ़ ही नहीं रहा है। प्लीज़ आप लोग सब्सक्राइब करिए। छोटा ब्लॉगर हूँ अभी, नया मैं इसको वीडियो डालना चालू किया। कहना तो आदमी नहीं कि पूरा प्रोफेशनल नहीं है आदमी कि हाँ वीडियो बनाएगा पूरा अच्छा ही होगा। कुछ गलती होता भी होगा, आप लोग को तो मालूम है। क्या गलती है, गलती हो जो बताया करिए लोग कमेंट में। चलिए ठीक है, बस आप लोग देखते रहिए कैसे काम आ रहा है, यहाँ पे क्या काम होता है। और दर्शाने वाले तो शायद इंडिया में अभी प्रॉब्लम ज़्यादा नहीं है, बस ये सऊदी में ही है ये दर्शाने वाले को। तो बहुत है, लेकिन ये मैं नहीं देखा है। मैं इधर गया तो इसको देख रहा हूँ, चला रहा हूँ। आप लोग ऑपरेटर जो भी भाई होंगे लाइक करें, सब्सक्राइब करें, और जो ऑपरेटर नहीं भी हैं वो लोग प्लीज़ हमें सपोर्ट करें। आप लोग सपोर्ट करेंगे तो थोड़ा हमारा चैनल ग्रो होगा और इससे भी अच्छा वीडियो डालूँगा एडिट करके। जो भी काम होगा, अभी तो बस शिफ्टिंग का है, गाड़ी लोडिंग करूँगा वो वाला भी वीडियो डालूँगा। आप लोग से बार बार रिक्वेस्ट करता हूँ कि सब्सक्राइब करिए लोग और लाइक करिए लोग मेरे वीडियो को। ओके, आप लोग वॉच करिए इस वीडियो कैसे काम कर रहा हूँ। ओके, नमस्कार, प्रणाम।